ऋषि के श्राप से शापित होकर के राजा सगर के 60,000 पुत्र जब भस्मीभूत हो गए तो गंगा को लाना आवश्यक हो गया धरती पर। और इस प्रयास में कई पीढ़ियां इक्ष्वाकु वंश की, इक्ष्वाकु वंश वही भगीरथ भगवान राम के पूर्वज थे, वहां तक ये यात्रा पहुंची। मेरी कविता यहीं से प्रारंभ होती है कि कर नमन ऋषि को चले सगर तब ज्वाला में तप जाने को, कर नमन ऋषि को चले सगर तब ज्वाला में तप जाने को, पुत्रों का शाप मिटाने को भूतल पर गंगा लाने को, पुत्रों का शाप मिटाने को भूतल पर गंगा लाने को। फिर अंशुमान राजा दिलीप तप करते हुए अतीत हुए, फिर अंशुमान राजा दिलीप तप करते हुए अतीत हुए, दिन महाबरस बीते अगणित युग पर युग कई व्यतीत हुए, जिस पर थी सफल सिद्धि अंकित यह धारा उस पद तक पहुंची, इक्ष्वाकु वंश की परंपरा एक रोज भगीरथ तक पहुंची, इक्ष्वाकु वंश की परंपरा एक रोज भगीरथ तक पहुंची। तक मग्न हुए वह महातपी गोकर्ण तीर्थ में जाकर के वह सूर्य वंश हो गया धन्य उस धर्मरथी को पाकर के। तब देख महाभीषण कठोर मानव देवासुर सन्न हुए, उस अटल अखंड प्रचंड प्रखर भक्ति से ब्रह्म प्रसन्न हुए, उस अटल अखंड प्रचंड प्रखर भक्ति से ब्रह्म प्रसन्न हुए। तो अनुकूल समय पा साधक ने विधि से यथेष्ट वरदान लिया, जगहित में भाग्य विधाता ने वह पुण्य निवेदन मान लिया। फिर कहा समस्या एक बड़ी, इसका हल कौन निकालेगा, इस देव नदी का प्रखर वेग भूतल पर कौन संभालेगा, इस देव नदी का प्रखर भूतल पर कौन संभालेगा, इस देव नदी का प्रखर वेग भूतल पर कौन संभालेगा। गंगा जब निकल कमंडल से धरती के तल पर जाएगी, इसकी धारा के गिरते ही धरती निश्चित फट जाएगी, इसकी धारा के गिरते ही धरती निश्चित फट जाएगी। ना रोक धरातल पाएगा, ना रोक धरातल पाएगा, इस प्रलयंकर गंगा जल को पल भर में गंगा जाएगी भूतल को भेद रसातल को, पल भर में गंगा जाएगी भूतल को भेद रसातल को। इसलिए साधना फिर साधो, तुम शिव शंकर का ध्यान करो, हे वत्स भगीरथ दोबारा अपने तप का संधान करो। हो समाधिस्थ भागीरथ ने फिर शिव शंकर का ध्यान किया, गुंजित कर हर हर महादेव विश्वेश्वर का आह्वान किया। टूटी समाधि तो शूल पाणी अंबिका नाथ ने दृक खोले, वो आशुतोष अवगढ़दानी मृत्युंजय महाकाल बोले, हे अंशुमान के अंश उठो, क्या है अभिष्ट अपना बोलो, तुमसे मन बहुत प्रसन्न हुआ, भागीरथ नयन जरा खोलो। कर जोड़ कहा भागीरथ ने, हे भूतनाथ हे जगतपति, हे वीरभद्र विष्णु वल्लभ घटघटवासी कैलाशपति, हे कृपा निधे करुणा निधान इतनी विनती स्वीकार करो, माता का वेग संभालो, प्रभु गंगा को अपने शीश धरो। क्या बात है, वाह वाह वाह। टूटी समाधि तो शूल पाणी अंबिका नाथ ने दृक खोले, वो आशुतोष अवगढ़दानी मृत्युंजय महाकाल बोले, हे अंशुमान के अंश उठो, क्या है अभिष्ट अपना बोलो, तुमसे मन बहुत प्रसन्न हुआ, भागीरथ नयन जरा खोलो। कर जोड़ कहा भागीरथ ने, हे भूतनाथ हे जगतपति, हे वीरभद्र विष्णु वल्लभ घटघटवासी कैलाशपति, हे कृपा निधे करुणा निधान इतनी विनती स्वीकार करो, माता का वेग संभालो, प्रभु गंगा को अपने शीश धरो, माता का वेग संभालो, प्रभु गंगा को अपने शीश धरो। फिर एक दृश्य देखा हुआ, एक चित्र देखा हुआ गंगा अवतरण का, भगवान शंकर की आकाश में उठी हुई दो भुजाएं। फिर जटा खोलकर शंकर ने निज पग भूतल पर जमा लिए, गंगा के आवाहन के हित दोनों कर नभ में उठा दिए। ब्रह्मा ने कहा भगीरथ से मैं छोड़ रहा हूं गंगा को, नभ से भूतल की ओर सुनो, अब मोड़ रहा हूं गंगा को। कह दो प्रलयंकर शंकर से आवेग संभालें गंगा का, भूतल को भेद न जाए कहीं वह वेग संभालें गंगा का, भूतल को भेद न जाए कहीं वह वेग संभालें गंगा का। तो नभमंडल में कंपन भरती, नभमंडल में गर्जन करती, नभमंडल में कंपन भरती गर्जन कर घोर चली गंगा, ब्रह्मा के छूट कमंडल से भूतल की ओर चली गंगा, ब्रह्मा के छूट कमंडल से भूतल की ओर चली गंगा। नभमंडल सारा कांप उठा, हो उथल पुथल भूगोल उठा, भूपर दिग्गज चिंगार उठे, नभ में इंद्रासन डोल उठा, भीषणतम रव से लगता था कुछ शेष नहीं रह जाएगा, मां गंगा के क्रोधानल में भूतल सारा बह जाएगा। ऐसा लगता हर ओर सुनो यह प्रलय मचा देगी गंगा, अपनी भीषणतम धारा में तिहुलोक डुबा देगी गंगा, अपनी भीषणतम धारा में तिहुलोक डुबा देगी गंगा। गंगा अंबर से उतर रही भीषण लहरा कर बल खाकर, मानव देवासुर सन्न खड़े, जाने क्या होगा जगदीश्वर। करबद्ध भगीरथ बोल उठे, हे भोले शंकर क्या होगा, है वेग भयंकर गंगा का, बोलो अभयंकर क्या होगा, है वेग भयंकर
भयंकर गंगा का बोलो अभयंकर क्या होगा। तो शिव शंकर मुस्का कर बोले, अर्जुन शिशोदिया प्रारंभ होता है, मुझे देना मन, जितने भी यहाँ बेटियों के पिता बैठे हो, ये बेटियां बैठी हैं, मैं पंक्तियां सौंपता हूं। शिव शंकर मुस्का कर बोले, इतराने दो इठलाने दो। कमल भैया, शिव शंकर मुस्का कर बोले, इतराने दो इठलाने दो, आई है मिलने को पुत्री लहराने दो बल खाने दो, आई है मिलने को पुत्री लहराने दो बल खाने दो। अधिकार पिता पर होता है इसलिए ठुमकती है बेटी, अधिकार पिता पर होता है इसलिए ठुमकती है बेटी। घर छोड़ पिता का जाती है फिर कहां मटकती है बेटी, घर छोड़ पिता का जाती है फिर कहां मटकती है बेटी। हिरनी सी कहां उछलती हैं, कलियों सी कहां महकती हैं, बाबुल से दूर भला होकर बुलबुल सी कहां चहकती हैं। कलियों सी कहां महकती हैं, हिरनी सी कहां उछलती हैं, कलियों सी कहां महकती हैं, बाबुल से दूर भला होकर बुलबुल सी कहां चहकती हैं। और संभालना दो पंक्तियां। मैंने 3 वर्ष पूर्व अपनी बेटी को विदा किया, उसकी मां कहती थी तुमने इसे सर पर चढ़ा रखा है। तो शाह वहीं से इस पंक्ति ने जन्म लिया। पिता कैसा फक्र महसूस करते हैं जब बेटियां सर चढ़ती हैं। तो बुलबुल सी कहां महकती हैं, चढ़ती हैं। अजय भैया बहुत सारा महत्वपूर्ण छूट गया, लेकिन जो बचा है वो सुनो। चिड़ियों सी कहां महकती, कलियों सी कहां महकती हैं, हिरनी सी कहां उछलती हैं, कलियों सी कहां महकती हैं, बाबुल से दूर भला होकर बुलबुल सी कहां चहकती हैं। चढ़ती हैं शीश पिता के तो, चढ़ती हैं शीश पिता के तो, मन की पीड़ा हर लेती हैं। बेटी खुद गंगा होती है, घर को पावन कर देती है। भैया हाथ उठाकर जरूर तालियां बजाइए, इतनी सुंदर चढ़ती हैं शीश पिता के तो, सारी पीड़ा हर लेती हैं। बेटी खुद गंगा होती हैं, घर को पावन कर देती हैं। बोले आओ आओ पुत्री चढ़ करके मेरे सर खेलो, बोले आओ आओ पुत्री चढ़ करके मेरे सर खेलो, देकर मुझको बचपन का सुख मेरी सब बेचैनी ले लो। दो भुजा उठी देखी नभ में, मुख पर कुछ आभा बिखर गई, शंकर की शांत जटाओं में लहरा कर गंगा उतर गई। शंकर की शांत जटाओं में लहरा कर गंगा उतर गई। तो अनुराग पिता से बहुत मिला, गंगा ने की कुछ अटखेली, अनुराग पिता से बहुत मिला, गंगा ने की कुछ अटखेली। शंकर की घनी जटाओं में वह ठुमक ठुमक करके खेली, भूतल पर विचरण करने को हिरनी सी मचल पड़ी गंगा। और संभालना अगली पंक्ति बुढ़ाना बोलो कि भूतल पर विचरण करने को हिरनी सी मचल पड़ी गंगा। शिव के मस्तक से हिम गिर के कांधे पर उछल पड़ी गंगा, शिव के मस्तक से हिम गिर के कांधे पर उछल पड़ी गंगा। फिर छोड़ दिया पर्वत प्रदेश, उतरी मैदानों में नीचे, अमृत जल से सींची धरती, चल स्वयं भगीरथ के पीछे। जो भी गंगा के तट आया माँ ने सबका उद्धार किया, गंगा का और भगीरथ का सबने ही जय जयकार किया। माँ के ऋण कौन चुका सकता, इसके हम पर उपकार बहुत, हम आभारी हैं गंगा के, हम पर गंगा का प्यार बहुत। संस्कृति की अमर ध्वजा गंगा, पहचान हमारी गंगा है, भारत की जीवन धारा है, यह प्राण हमारी गंगा है। हम स्वच्छ रखें माँ गंगा को, अमृत जल का चमन करें इस मोक्षदायिनी गंगा को। आओ हम शत शत नमन करें इस मोक्षदायिनी गंगा को, आओ हम शत शत नमन करें। धारा यह सत्य सनातन की, धारा यह सत्य सनातन की, पूजी जाती घर घर गंगे। आओ हम सब मिलकर बोलें हर हर गंगे, हर हर गंगे, हर हर गंगे। बहुत बहुत आभार।